these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. These brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No. Hello friends, sat sri akal. काफी दिनों से मैंने वीडियो नहीं डाली क्योंकि मैंने अपडेट किया था कि मुझे वायरल है, बुखार हो गया था काफी ज्यादा, तो वो टूट नहीं रहा था बुखार, मतलब जा नहीं रहा था, तो एडमिट था हॉस्पिटल के अंदर। तो अभी ठीक हूँ पहले से। तो आज जेवलिन के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, बट किसी पर्सन के ऊपर बोलना चाहता हूँ कुछ, कि हमें जो लेजेंडरी पर्सन होते हैं उनके ऊपर बोलना चाहिए। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा आज फर्स्ट डे मिस्टर ओबेहोन। ओबेहोन के बारे में पहले तो उनके बारे में थोड़ा बता देता हूं आपको कि उनके वो जर्मन के रहने वाले थे, सब जानते हैं, क्योंकि आम जब नीरज का मेडल आया था तो काफी सर्च हुए थे वो भी यूट्यूब के ऊपर। वो जर्मन के रहने वाले हैं और वो उनका स्पोर्ट्स करियर ज्यादा लंबा नहीं रहा है बिकॉज ऑफ उनका एक्सीडेंट हो गया था 104 मीटर करने के बाद। ओके, तो पहले उनके हाइट, वो बहुत टॉल हैं, लगभग 6 फीट 6 इंच हाइट है उनकी, और उनका ड्यूरिंग मतलब इतना टॉल बंदा आप समझ सकते हो, 6 फीट 6 इंच का बंदा बहुत बड़ा होता है। तो मेरे वो कोच रहे हैं 3 साल, तो मैं उनको काफी नजदीक से देख चुका हूं, उनसे बातें करी हैं, उन्होंने ट्रेनिंग भी करवाई है। उनका
मतलब स्टाइल जो हर चीज वो बताऊंगा वीडियो के अंदर, अगर हो सके तो मैं इस वीडियो के अंदर एडिट करके वो उनकी कोशिश करूंगा कि अपने शायद मेरे को थ्रो करवा रहे हैं तो वो खड़े हो मेरे पास, तो वो शायद वीडियो क्लिप मेरे को मिल जाएगी, मैं वो अपलोड करूंगा साथ में। ओके, उनका ड्यूरिंग ट्रेनिंग के टाइम पे जब वो ट्रेनिंग करते थे, अच्छे एथलीट थे, तो कॉम्पिटिशन के टाइम पे उनका बॉडी वेट 112 kg था। उसके बाद आफ्टर एक्सीडेंट उनका बॉडी वेट गेन हो गया तो लगभग 120 kg। ओके, उन्होंने लगभग अपने करियर के अंदर, बहुत लंबा करियर नहीं है, मैं इतना का करियर बोलूंगा जितने के करियर के अंदर हम इंडियन एथलीट सेटअप होते हैं फॉर 75 मीटर टू 80 मीटर, ठीक है, इतना लंबा करियर था बस उनका। तो उन्होंने लगभग 4 बार 90 प्लस थ्रो करी है, जिनके अंदर वो यूरोपियन चैंपियन है 2 बार, जूनियर यूरोपियन चैंपियनशिप में गोल्ड है उनका, और उसके अलावा उनका ओलंपिक में 84 के अंदर गोल्ड है, वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर गोल्ड है, और फिर यूरोपियन चैंपियनशिप के अंदर है। तो उनका नाम पे वर्ल्ड रिकॉर्ड उन्होंने सेटअप किया था 104.80 मीटर का। तो लगभग 7 साल के करियर के अंदर उन्होंने काफी अच्छी अचीवमेंट करी। तो जब मैं अपनी पर्सनली एक, चलो बीच में बात ऐड करता हूं, जब मैंने मिस्टर होम्स से बोला कि मतलब इट्स अ ह्यूज थ्रो, मैं उनको उनकी थ्रो ही दिखा रहा था फोन के ऊपर, बोला नो इट्स नॉट ह्यूज थ्रो, उनके कहने का मतलब ये था कि इस थ्रो के अंदर भी मैंने एक दो मिस्टेक है जो मैं एनालाइज करता हूं कि वो नहीं होती तो शायद ये थ्रो और अच्छी गुड थ्रो होती। तो आप सोच सकते हैं, हम यहां से सीखने वाली बात यह है कि हम छोटी सी चीज में सेटिस्फाइड हो जाते हैं, हमें सेटिस्फाइड नहीं होना है, हमें कोशिश करनी है कि अपनी जो परफेक्ट, कोई भी नहीं होता है, देखो इतना बड़ा एथलीट जब ऐसे बोल रहे कि परफेक्ट नहीं है, तो मेरे से लगभग उन्होंने 20 मीटर आगे थ्रो करी हुई है, तो मैं उनके आगे कुछ भी नहीं हूं यार, एक शून्य के बराबर हूं। इट्स अ सच अ लेजेंड थ्रोअर, क्योंकि उनसे बात करके या उनके साथ बार ट्रेनिंग करी है, इंडिया के अंदर ट्रेनिंग करी है, तो काफी कुछ सीखा कि यस के मतलब बहुत काम पर्सन है, बहुत ज्यादा बोलने वाले नहीं है, बहुत बिल्कुल भी नहीं बोलेंगे, वो चुपचाप रहेंगे। हाँ, जो अभी है बार्टिनीज जो कोच है क्लाउज, वो थोड़ा फ्रेंकली है, मतलब फ्रेंडली है, या काफी शरारतें भी करते हैं, वो बिल्कुल ऐसे नहीं है, वो शांत थे। ओके, तो इनके, इसके अलावा मैं अगर उनके बारे में बोलूं तो उन्होंने 1984 के अंदर जो अपना वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था 104 मीटर का, तो उसके अंदर क्या हुआ कि बहुत लोग मानते ही नहीं है कि शायद उनका वर्ल्ड रिकॉर्ड था, नहीं वो माना नहीं गया, बहुत लोगों के अंदर ये गलत फहमी है, ऐसा नहीं था भाई, उनका रिकॉर्ड माना गया था, मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं। ठीक है, काफी लोगों ने अपने अपने व्यू दिए हैं कि नीरज के, मैंने काफी वीडियोस देखी, आप लोगों ने भी देखी होंगी कि जब नीरज का मेडल आया उसके बाद हर बंदे ने बहुत पॉपुलर होने के चक्कर में, या कैसे भी, मेरे को नहीं पता कैसे, उन्होंने वीडियो डाल दी कि आपको पता है वर्ल्ड रिकॉर्ड कितने का, 98 मीटर का है, 100 मीटर मारी थी किसी बंदे ने, वो मानी नहीं गई, या जेवलिन कितने ग्राम का होता है, जैसे बीच में अफवाह उड़ी थी कि पाकिस्तान के जेवलिन थ्रोअर से नीरज ने भाला छीन लिया, जेवलिन छीन ली, जबकि ऐसा नहीं था, उसने, नीरज ने खुद लाइव आके बोलना पड़ा बेचारे को, क्यों दरार वो पैदा कर रहे हो, आपको अगर नहीं पता तो आप वीडियो बिल्कुल मत बोला करो। और पाकिस्तान के अंदर ऐसी वीडियो चल रही थी कि हमारे अरशद नदीम का दिल बहुत बड़ा है, उन्होंने अपना भाला नीरज चोपड़ा को दे दिया थ्रो करने के लिए। वाह, आपको पता होना चाहिए कि कॉम्पिटिशन के अंदर जितनी जेवलिन रखी जाती है, चाहे वो मेरी पर्सनल है चाहे आपकी पर्सनल है, वो मैं भी यूज कर सकता हूं, हर कोई यूज कर सकता है, ये रूल होते हैं। तो काफी मजा आता था मेरे को वो वीडियो देख के कि यार कैसे कैसी बातें बोली जा रही है वीडियोस के अंदर। ओके, ऐसे ही मिस्टर ओवे होन का बोलते हैं रिकॉर्ड माना ही नहीं गया था। क्यों नहीं माना गया था? क्योंकि वो फ्लैट गिर गई थी। किसने बोला फ्लैट गिर गई थी? कभी वीडियो को ध्यान से देखना, उसी वीडियो को, उसकी टिप लगती है जाके, ठीक है। ओके, तो वर्ल्ड रिकॉर्ड अगर माना गया था तो फिर चेंज क्यों हो गया? सवाल ये पैदा होता है कि मैं मतलब आज आपको ये कोशिश करूंगा कि मैं बताऊं कि हुआ क्या कि मतलब वो चीज मानी गई या नहीं मानी गई, आपके कंफ्यूजन थोड़े से दूर करूं। पहली बात तो उनका ऐसा कभी होता नहीं है किसी का वर्ल्ड रिकॉर्ड हो जाए और बाद में माना ना जाए। रीजन बहुत माइनर हो सकता है, कोई
कोई चांसेस वो ना हो गया हो, कोई ट्रेजेडी या कुछ ऐसा ना हो गया हो, कोई प्रॉब्लम ना हो गई हो जिसकी वजह से माना नहीं गया, अदरवाइज माना जाता है, एक बार हो गया तो माना जाएगा। तो मैं वीडियो अपलोड स्पेशली करूंगा 104 मीटर वाले भी, और मेरे को ट्रेनिंग करवा रहे हैं वो भी, अपने नीरज को ट्रेनिंग करवाते हुए देखे हैं। तो ओके, 104 मीटर जब उन्होंने थ्रो कर दी, आप देखोगे कि वीडियो स्पेशली इसलिए अपलोड करूंगा, ऐसे तो आप सब लोगों ने देख ही रखी होगी कि जब 104 मीटर गिरती है तो आगे पोल वॉल्ट चल रहा होता है, उसी कंपटीशन के अंदर पोल वॉल्ट चल रहा होता है, तो पोल वॉल्टर भी आगे से भाग के आ जाते हैं देखने के लिए। 104 मीटर के बाद सिर्फ 2-3 मीटर ग्राउंड बचती है जहां जेवलिन वो सिंथेटिक के ऊपर गाड़ देंगे। हमारे इंडिया के अंदर बहुत सारे स्टेडियम ऐसे हैं जो जिनके अंदर ग्रास का जो दायरा होता है, जो लेंथ होती है, वो लगभग 90 मीटर भी होती है, कुछ के अंदर 80 मीटर भी होती है, कुछ के अंदर 95 मीटर भी होती है। आप खुद सोचो, इंडिया के अंदर अगर हॉर्न ने मारी होती 104 मीटर, तो जो 95 मीटर है उससे 9 मीटर आगे मारते, अगर 80 मीटर है तो लगभग उससे 22-24 मीटर आगे मारते। तो कोशिश करो यार, जब तक पूरा ना जान लो तब तक नहीं बोलना चाहिए। वो रिकॉर्ड भी माना गया था, अब वो रिकॉर्ड चेंज कर दिया गया था। रीजन क्या था उसके अंदर, वो 1986 के अंदर रूल नहीं, जेवलिन चेंज करी थी, जेवलिन की ग्रेविटी को 4 सेंटीमीटर आगे कर दिया था, यानी मैं ग्रिप यहां पकड़ता हूं, अब 4 सेंटीमीटर यहां से पकड़ रहा हूं, ग्रिप को आगे कर दिया 4 सेंटीमीटर, ग्रिप को टिप की तरफ कर दिया था, टेल की तरफ से टिप की तरफ, ये था रीजन 1986 के अंदर ये कर दिया। उसके बाद नए प्रोसेस से वर्ल्ड रिकॉर्ड, मतलब जो भी वर्ल्ड रिकॉर्ड था, या वर्ल्ड रिकॉर्ड ही माना जाएगा, 87 मीटर समथिंग करके मिस्टर जैंजलेंजनी लेजेंडरी, उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड किया था, फिर धीरे धीरे उन्होंने ग्रो अप किया, तो ऐसे हॉर्न का भी रिकॉर्ड था, और देन उसके बाद जैंजलेंजनी ने वो 4 सेंटीमीटर जो आगे ग्रेविटी जेवलिन की ग्रिप को आगे कर दिया था, तो वो उससे उन्होंने रिकॉर्ड किया है 98.48 मीटर के 1996 के अंदर जैना के अंदर। तो उनके करियर के अंदर, जैंजलिन का करियर अगर मैं 7 साल का देखूं, तो उन्होंने 7 साल के अंदर 4 से 5 बार थ्रो करी है 90+, और ऐसे ही हॉर्न ने 4 से 5 बार करी है 7 साल के अंदर। ओके, तो एक्सीडेंट हो गया था उनका, उनके बाद उनकी 1985 के अंदर उनका एक्सीडेंट हो जाता है, उसके बाद उनकी सर्जरी करवाई है, उन्होंने फिट नहीं हुए, फिर 1998 या 99 के अंदर उन्होंने कोचिंग देनी स्टार्ट कर दी। तो अपनी कोचिंग के अंदर जो भी बहुत अच्छे रह चुके हैं, जैसे मैं बताऊं कि उन्होंने चाइनीज का जेवलिन थ्रोर था 2014 के अंदर, इसने 89 मीटर थ्रो करी है, आप देख सकते हो एशियन गेम जेवलिन थ्रो इन 2014, चाइना का लड़का फर्स्ट है, वो भी हॉर्न का ट्रेनी था। ऐसे लड़कियों को भी करवाई है उन्होंने, चाइनीज की बेस तैयार किया है लड़कियों का भी अच्छा। उसके बाद नीरज के रहे हैं, मेरे रहे हैं, बहुत लगभग शिवपाल के भी रहे हैं, उसने भी 86 मीटर करी है। जब शिवपाल की पर्सनल बेस्ट देखी जाए तो दैट टाइम शिवपाल की पर्सनल बेस्ट 77 या 78 थी, तो उन्होंने, शिवपाल ने भी 86 मीटर तक गए हैं, नीरज भी गया है, मैं भी गया हूं, यार काफी लोगों का स्टैंडर्ड बढ़ाया है, विपिन कसाने का बढ़ाया है, इंडिया के जितने टॉप मोस्ट अच्छे थ्रोअर हैं, अगर मैं पहले 6 या 7 की बात करूं, अभी मनु की बात नहीं करूंगा, मनु डीपी को काशी सर ने करवाई है, तो इनको हॉर्न ने करवाई है यार ट्रेनिंग, तो एक लेजेंडरी बंदे ने अच्छे ठीक एथलीट तैयार कर रहे हैं, जिसके अंदर इंडिया के अंदर ओलंपिक मेडल गोल्ड भी आया है, और वर्ल्ड चैंपियनशिप का सिल्वर भी आया है, डायमंड लीग के अंदर भी आया है, कॉमनवेल्थ एशियन गेम के अंदर भी गोल्ड है, और हमारे काफी एथलीट्स के अच्छे मेडल आए हैं। तो जितनी देर उनका हमारे इंडिया के अंदर वो था, कह सकते हैं ज्वाइन किया था उन्होंने, इतने दिन उन्होंने अच्छे मेडल दिलवाए हैं इंडिया को। तो प्लीज आगे से जब भी कभी किसी के बारे में सुने तो ठीक सुने, कोशिश करें। तो ये एक उनकी अच्छी सच्ची स्टोरी थी। तो यार मेरे साथ पर्सनली, मैं सही बताऊं तो वो सबके साथ गोल्ड मिलकर रहते थे, मैंने पर्सनली उनको काफी नोटिस किया है। कि एक आपको और चीज बताऊं, फनी बात बताता हूं मिस्टर ओवे हॉर्न की, मेरे साथ एक बार हम उनको, वो टॉल है, तो इंडिया कैंप के अंदर जो कोचिंग जहां रिहायश है, रहते हैं, रेजिडेंस है, तो वहां पर वो बेड उनका पूरा नहीं आ रहा था, लगभग वो 5.5 फीट 6.5 फीट का बेड था,
अब हॉर्न के लगभग इतने पैर बाहर निकल रहे थे बेड से, तो मेरे को बोले देवेंद्र तेरे पास कार है, बड़ी कार है, तो इसमें बेड गद्दा आ जाएगा, मेरे को गद्दा लेके आना है बाहर से। मैं बोला ठीक है कोच, मैं चलता हूँ तेरे साथ। तो मैं उनके साथ चल पड़ा। तो एटीएम, पहले तो हमने दुकानें ढूंढी, इतना लंबा गद्दा मिल नहीं रहा था, तो बड़ी मुश्किल से एक शॉप के अंदर, वो बोला ऑर्डर के अंदर लगभग 7-8 दिन के अंदर मैं गद्दा बना दूंगा। तो एडवांस मनी इंडिया में चलती है थोड़ी, तो एडवांस मनी देनी थी उनको, तो एडवांस मनी लगभग थी, वो गद्दा था शायद 1,60,000 का गद्दा था, वो काफी महंगा, और वो बैठ के देख रहे थे हर गद्दे के ऊपर के सॉफ्ट चाहिए मेरे को, मेरे को हार्ड गद्दा नहीं चाहिए, मेरी बैक पेन होती है उनकी। तो वो गए एटीएम के अंदर, मेरे को बोले एक एडवांस पेमेंट क्या देनी है, एक बार में दे देता हूं। मैं ठीक है, एज यू लाइक, जैसे आप ठीक कर चाहते हैं। तो वो एटीएम के अंदर जाके 1,60,000 अमाउंट भर रहे सीधा ही। उनको ये नहीं पता इंडियन एटीएम्स की अलग अलग वो होती है कि जितना आप निकलवा सकते हो अकाउंट के हिसाब से होता है, आपने कितना भर रखा है कि लास्ट जो है तो अमाउंट की कितनी होती है। तो 1,60,000 भर रहे थे। तो मैं अंदर गया, काफी देर होगी, लगभग 5-10 मिनट हो गए, क्या कर रहे हैं, कभी एटीएम अंदर कभी बाहर, कभी अंदर कभी, मेरे को शिट क्या हुआ। कोच बोले कि मैं पैसे निकलवा रहा हूँ, निकल क्यों नहीं रहा, मैं 40,000 निकलेंगे, इससे ज्यादा नहीं निकलेंगे, आपका सेविंग अकाउंट है तो उसके अंदर इतने ही निकलेंगे लास्ट। बोला यार मैं हमारे जर्मन में तो कितने ही निकलवा सकते हैं। मैं कोच यहाँ प्रोसेस के साथ चलता है काम, तो अब 1,60,000 भर हो गए तो कैसे निकलेंगे। तो ये थी बात उनके साथ और उनके बारे में जो इन्फॉर्मेशन दी है। ओके, थैंक यू।